बताने वाला हूँ। हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक इन्फो। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ एक गेमिंग कीबोर्ड। तो इस गेमिंग कीबोर्ड में क्या क्या खास खास फीचर दी गई है और एक किस तरह का है, इसकी किस तरह की बिल्ड क्वालिटी दी गई है, मैं ये सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसा कि आपको बॉक्स दिख ही रहा होगा, तो ये जो कीबोर्ड है ये रेड गियर की तरफ से आता आता है। और जैसा कि आपको दिख रहा होगा, बॉक्स के ऊपर भी मेंशन किया गया है। और साइड में यहाँ पे आप इसका मॉडल नंबर दिख ही रहा होगा, MK853 मैकेनिकल कीबोर्ड। तो और इसमें नीचे में जो है आपको यहाँ पे बड़ा बड़ा शैडो ब्लेड लिख दिया गया है। और यहाँ पे भी आपको मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड टूर्नामेंट एडिशन लिख दिया गया है। तो हाईलाइटिंग फीचर की बात करें तो इसमें जो आप सबसे पहले आता है, इसमें आता है डुअल शॉट, स्पेक्ट्रम 22 मोड, एंटी घोस्ट, डब्ल्यू लॉक, माइक्रो सपोर्ट, मीडिया की, एर्गोनॉमिक, रिस्ट रेस्ट, मेटल बॉडी। तो कीबोर्ड का जो डिज़ाइन है ये कुछ इस तरह का है। और आपको देखने से पता ही चल रहा होगा ये कीबोर्ड है एक RGB कीबोर्ड है। तो ये किस तरह का है, तो मैं आपको सारी चीज़ें मैं बताता हूँ बॉक्स को खोल के। उससे पहले यहाँ पे एक और जो है यहाँ पे दिया गया है, की के बारे में बताया गया है। जो आपका जो ये बटन है इसके नीचे का, तो एक कंटेंट मैकेनिकल ब्लू स्विच क्लिकी कीज। तो बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में आते हैं। तो बैक साइड में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कीबोर्ड। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले शैडो ब्लेड मिल जाता है लिखा हुआ। यहाँ पे भी सेम वही हाईलाइटिंग फीचर्स, विंडो 10 मैक। और इसमें जो है आपका दिख रहा होगा टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, जो कि स्टिकर से ढका हुआ है। और इसकी MRP की बात करें तो मैं इसमें MRP आपको दिखा देता हूँ। 3,999 रुपया जो है इसका MRP है। और ये एक वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड है। तो ये जो कीबोर्ड है आपको आसानी से ऑनलाइन जो है करीब 2500 के करीब में आपको ये मिल जाएगा, 2400-2500 रुपया के करीब। तो चलिए पहले अब बॉक्स को ओपन करके दिखाते हैं कि कीबोर्ड कुछ किस तरह का दिखता है। कीबोर्ड को से पता चल रहा है कि इसकी वेट काफ़ी है। तो बॉक्स में आपको एक ये मिलता है एर्गोनॉमिक रिस्ट रेस्ट। तो इसको आप ज़्यादा लॉन्ग टाइम यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपका हाथ में ज़्यादा पेन ना हो, इसके लिए आपको ये दिया गया है। बॉक्स को साइड करते हैं पहले। तो इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ये काफ़ी अच्छा इसका फाइबर दिया गया है। यहाँ भी आपको ब्रांडिंग दिया गया रेड गियर का। और चलिए अब कीबोर्ड के बारे में बात करते हैं। तो कीबोर्ड की बात करें तो इसका वेट जो है काफ़ी अच्छा है, मेटेलिक बॉडी का आता है और वेट भी बहुत अच्छा है और प्रीमियम फील आपको ये देता है। और की बात करें तो आपको मैं साउंड सुनाता हूँ। क्या आवाज़ है भाई, मज़ा आता है इस तरह का आवाज़ वाला कीबोर्ड यूज़ करने में। तो इस कीबोर्ड में जो है आपका मीडिया एक जो फीचर दिया गया है, तो इससे आप जो है ये वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं अपने PC डेस्कटॉप का, लैपटॉप का। ये आपका देख लीजिए, ये इस तरह से मूव करता है। और इसमें आप प्ले पॉज के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको आप दबाइएगा तो ये प्ले हो जाएगा, ये पॉज हो जाएगा। और अगर आपको लाइटिंग इफेक्ट इसका यूज़ करना है तो आप फंक्शन, और इसके साथ में आप यहाँ पे जो है G1, G2, G3, G4, G5, G6, ये आपका 6 मोड आपका दिया गया है गेमिंग के लिए। और भी इसमें कौन कौन सा लाइटिंग इफेक्ट है, चलिए इसको देखते हैं। तो इससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो लिखा गया था एर्गोनॉमिक जो
रेस्ट करके जो है इसको कुछ इस तरह से आपको लगाना है। अब इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ये कुछ इस तरह से आपको ये दिखेगा। मैं आपको सिर्फ ऐसे लगा के नहीं दिखा रहा हूँ, मैं आपको रख के दिखा देता हूँ कि किस तरह से है। फिर आपको जो है इसमें आपको टाइपिंग करने में भी काफ़ी आसानी होने वाली है। देखिए ये कुछ इस तरह का दिखता है। तो इसको चलिए साइड करते हैं। और इसमें आपको अपने आप कीबोर्ड का जो है आप इसको हाइट को भी एडजस्ट कर सकते हैं। ये आपको दिख रहा होगा। तो वायर की बात करें तो वायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है और काफ़ी लंबा वायर इसमें आपको मिल जाता है। जैसा कि मैंने इससे पहले HP का एक कीबोर्ड का जो वीडियो डाला था तो उसमें आपका वायर का क्वालिटी बहुत ही बेकार था। ये आपका जो है एक दिख रहा होगा इसमें आपको थोड़ा सा। तो इसमें आपको वायर की क्वालिटी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी वायर की क्वालिटी है। तो चलिए हम इसको आपको कनेक्ट करके दिखाते हैं कि इसकी जो लाइटिंग इफेक्ट है वो किस तरह की है। तो इसमें कुछ आपको फर्स्ट टाइम जो है कनेक्ट करने में कुछ इस तरह का जो आपको लाइटिंग इफेक्ट जो आपको ये मिल जाता है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप इसके लाइटिंग इफेक्ट को चेंज भी कर सकते हैं। तो जैसा कि इसमें आप अपने जो LED लाइट है इसके जो आप लाइट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या है कि आपको फंक्शन और ये जो है आपका यहाँ पे डाउन बटन है, इसको आप दबाइएगा तो ये जो है लाइट का जो है ये कम होता है इसका LED का ब्राइटनेस। आप इसको फिर यहाँ से ब्राइटनेस बढ़ा भी सकते हैं। तो जैसा कि मैं जो आपको गेमिंग इफेक्ट का जो बात कर रहा था तो उसके लिए आपको यूज़ करने के लिए देखिए क्या है कि आपको फंक्शन दबाना है, इसके बाद आपको G1 दबाना है। ये जो है आपका पहला लाइटिंग इफेक्ट है। उसके बाद आपको फंक्शन प्लस G2, फिर है आपका G3, फिर G4 और G5, फिर आपका G6, फिर इस ये जो है आपका 6 जो है आपका लाइटिंग इफेक्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है। और साथ में अगर आप और भी अगर मतलब रैंडम कुछ देखना चाहते हैं इफेक्ट तो वो भी इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है। ये जो है आपका 6 जो ये गेमिंग मोड है आपको दिया गया है इस कीबोर्ड में। तो जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि इसमें जो है आपका वॉल्यूम कंट्रोल में यहाँ पे लाइट जल रहा है वाइट कलर का। तो आप इसको भी जो है आप ऑफ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको फंक्शन और ये जो है इंसर्ट बटन को दबाना है। तो जैसा कि आपको दिख रहा है ये अभी बंद नहीं हुआ है। ये देखिए ये आपका जो है ये ऑफ हो गया है, ये आपका ऑन हो चुका है। और एक ये है जो आपका इसमें आपका ग्लो करेगा और ये होगा, और इसको आप कंटिन्यू बंद भी कर सकते हैं। तो ये हो चुका है। तो अगर आप चाहते हैं कि इसमें और भी मतलब और भी इफ़ेक्ट देखने के लिए तो आपको फंक्शन प्रिंट बटन दबाना है, प्रिंट स्क्रीन। तो आपको ये दिख रहा है। इसमें आपका बहुत सारा आपको लाइटिंग इफेक्ट मिल जाता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि लाइट ऑफ करने में ये जो कीबोर्ड है इसका ब्राइटनेस कैसा है। लाइट ऑफ होने के बाद इसमें ब्राइटनेस किस तरह का है और ये कितना ब्राइट है। तो ये तो आपको आर्टिफिशियल लाइट में दिख रहा है कि आपको कुछ इस तरह का है।
ये आपका लाइट मैंने ऑफ कर दिया है। ये इफ़ेक्ट है कि आप जहाँ से जिस की को दबाइएगा उसके बाद फिर वहाँ से एक वेब टाइप का आता है। देखिए, आप जिस की को दबाइएगा वहाँ से एक लाइन पार होता है। आपको जिस की को दबाना है आप उसको दबाइए और वो जो है वो ग्लो करेगा। ये जो है आपका ये मैं इसका ब्राइटनेस लेवल जो है ये बहुत लो कर देता हूँ। ये जो है आपका मिनिमम ब्राइटनेस लेवल है, ये जो है आपका मैक्सिमम। तो फ्रेंड्स, ये जो है ये कीबोर्ड का जो है कंप्लीट लाइटिंग इफेक्ट मैंने जो है आपको ये दिखा दिया है। तो अगर मेरी मानी तो ये जो कीबोर्ड है इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और आप इसको परचेज़ कर सकते हैं और इसका वेट भी काफ़ी अच्छा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अगर पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और बने रहे हमारे चैनल में। मैं इस तरह के वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।